हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करने जा रही हूँ जो उन पेरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे जिनके बच्चे बार बार बीमार पड़ते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। देखिए, अगर आपका बच्चा, मैं ये कोई कुछ सिम्टम्स बताने जा रही हूँ। अगर आपका बच्चा वीक है, वो वेट गेन नहीं कर रहा है, नंबर 1। अगर आपके बच्चे को बहुत फ्रीक्वेंट कफ और कोल्ड की शिकायत रहती है, बहुत जल्दी सर्दी खांसी लगती रहती है। नंबर 3, मेडिसिन नॉट वर्किंग, अगर उस पर कोई भी दवाई काम नहीं आती है। नंबर 4, एलर्जेटिक, अगर उसको धूल मिट्टी से छींक होती है बहुत ज्यादा जल्दी, या कोई दाने आ जाते हैं या कुछ, कोई भी एलर्जेटिक सिम्टम। नंबर 5, अस्थमा, अगर उसको अस्थमा है या होने के चांसेस हैं। नंबर 6, ईयर इन्फेक्शन, अगर उसे कान का कोई इन्फेक्शन है जिसमें कान का दर्द हो, पस निकलना या सुनाई कम देना। नंबर 7, नेजल कंजेशन, अगर वो रात को ठीक से सो नहीं पाता है। तो अगर ये सारे सिम्टम्स आपके बच्चे में है तो इसका एक ही मतलब है कि आपके बच्चे का इम्यून सिस्टम बिल्कुल वीक है और आपको बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत पड़ सकती है। तो ये आपके बच्चे का इम्यून सिस्टम वीक क्यों है, दूसरे बच्चों से ये वीक क्यों है, चलिए आइए जानते हैं। वाई वीक इम्यून सिस्टम? लैक ऑफ मदर्स मिल्क, आपके बच्चे को शायद बचपन में माँ का दूध ठीक से नहीं मिल पाया होगा, वो फॉर्मूला पर ही डिपेंड रहा होगा, तो उसकी एंटीबॉडीज तो बनी नहीं होगी, तो इम्यून सिस्टम बनेगा कैसे। नेक्स्ट, जेनेटिक, हो सकता है जेनेटिकली उसके घर में किसी को भी ये प्रॉब्लम होगी जो बार बार बीमार पड़ता है, आइदर तो मदर और फादर या उनके कोई भी रिलेटिव्स या कोई, तो अगर उनको भी है तो बच्चे को भी ये प्रॉब्लम जेनेटिकली आ सकता है। थर्ड इज सोशल इश्यूज। सोशल इश्यूज में एक पॉवर्टी आता है और जनरली मेंटल टेंशन या टॉर्चर जो मदर ने फेस किया होगा, इस तरीके का। लैक ऑफ प्रॉपर मेडिकल एडवाइस, अगर उसको प्रॉपर मेडिकल एडवाइस नहीं मिला रहा होगा उस वक्त या फिर बाद में भी, इसी वजह से बच्चे का इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक है। तो देखिए, ये जो वाई इम्यून सिस्टम इज़ वीक, ये बताने का मेरा मकसद यही था कि जो प्रेग्नेंट मदर्स हैं, प्लीज़ आप थोड़ा ध्यान रखिए, अपना ख्याल कीजिए और आपके आसपास का माहौल अच्छा होना चाहिए, इस बात का ध्यान आपको रखना है। और आपके हस्बैंड से भी मैं ये कहना चाहूँगी, जिनकी भी वाइफ प्रेग्नेंट है, आप प्लीज़ अपने वाइफ का ध्यान रखिए, उसे प्रोटेक्ट कीजिए, जिससे कि इस तरीके की कोई प्रॉब्लम उससे इन फ्यूचर ना आए। स्पेशली सोशल इश्यूज जो मतलब मोस्टली होता है, पर बहुत सारी लेडीज इसको नहीं बता पाती है और जिसकी वजह से प्रॉब्लम बच्चे को फेस करना पड़ता है। सो इस बात का भी आप ध्यान दीजिए। नेक्स्ट इज होम रेमेडीज फॉर कफ, कोल्ड एंड स्नीजिंग। तो घरेलू नुस्खे, कुछ घरेलू नुस्खे मैं यहाँ आपको बताने जा रही हूँ, थोड़े से नए हैं ये, तो आप देखिए। फर्स्ट इज कंकॉक्शन ऑफ जिंजर, तुलसी एंड हनी। तो आप बिलीव नहीं करेंगे, ये जो घरेलू नुस्खे मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये आपके बच्चे को थोड़ा बहुत भी तो असर जरूर करेगा। कंकॉक्शन मीन्स काढ़ा, जो हम अदरक, तुलसी और शहद से मिलाकर बनाते हैं। तो ये काढ़ा बना के बच्चे को दीजिए। ध्यान रखिए, बच्चा 1 साल से छोटे का नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट इज एनी सूप विथ ब्लैक पेपर, कोई भी सूप आप उसको दे सकते हैं, वेज या नॉन वेज, पर उसमें काली मिर्च जरूर डली हो, बिकॉज काली मिर्च कफ को काटने का काम करता है। ड्राई फ्रूट पाउडर, ड्राई फ्रूट पाउडर बच्चे को ज्यादा से ज्यादा खिलाने की कोशिश कीजिए, बिकॉज इससे बच्चे की इम्यूनिटी बहुत जल्दी डेवलप करती है, उसके अंदर गर्माहट बनी रहती है, और उसके साथ गर्म दूध देना मत भूलिए। पैक ऑफ कैम्फर, क्लोव एंड कार्डमम, आपको क्या करना है, कैम्फर मीन्स कपूर, इक्वल क्वांटिटी ऑफ कपूर लेना है, इक्वल क्वांटिटी ऑफ लौंग लेना है और इक्वल क्वांटिटी ऑफ इलायची लेना है। इसमें से लौंग और इलायची को आप थोड़ा सा दरदरा कर लेंगे और उसको एक पोटली बना लेंगे, आइदर तो ऐसे किसी बॉक्स पे रख देंगे जिसमें थोड़ा सा छेद हो और जिसकी महक आपके बच्चे के नाक तक आ सके। तो इसे सुलाते समय भी आप बच्चे को दे सकते हैं, या फिर इसको बीच बीच में आप बच्चे को सुंघाते जाइए। नेक्स्ट इज पैक ऑफ निगेला सीड। पैक ऑफ निगेला सीड जो करात होता है या काला जीरा होता है, काले जीरे की आप पोटली बना लीजिए और इससे बच्चे की छाती पर सिकाई कीजिए। नेक्स्ट इज टर्मरिक जैगरी बॉल्स।
ये नुस्खा मेरी मदर ने मुझे बताया था, ये भी आप बच्चे के लिए कर सकते हैं। आप छोटे छोटे गुड़ और हल्दी का बॉल बना लीजिए, बच्चे को एक दिन में 2 से 3 बॉल दीजिए, छोटे छोटे बॉल। ध्यान रखिए बॉल की साइज थोड़ी छोटी होनी चाहिए। और एक चीज, ये सारे जो होम रेमेडीज है, आप इसमें से सिर्फ ये 2 पैक ऑफ कैम्फर, क्लोव एंड कार्डामम एंड निगेला सीड्स, ये दोनों ही आप 1 साल से नीचे के बेबी पर कर सकते हो। अदरवाइज और बाकी चीजें आप 1 साल से नीचे के बेबी पर नहीं करेंगे। उनके लिए मदर मिल्क इज बेस्ट फॉर बेबी। नेक्स्ट इज प्रिकॉशन। तो आपको क्या प्रिकॉशन लेने की जरूरत है, आप यहाँ ध्यान दीजिए। आपको ऐसे बच्चों को थोड़ा एक्स्ट्रा केयर करना पड़ेगा। हाँ ठीक है, पेरेंट्स थोड़े चिड़चिड़े हो जाते हैं, पर आपको पेशेंस रखने की जरूरत है। आपकी मेहनत खराब नहीं होगी। आप जितना अपने बच्चे के पीछे मेहनत करेंगे, आपका बच्चा उतना ही हेल्दी हो जाएगा। कोई बात नहीं, उसका इम्यून सिस्टम वीक है तो आपके ही हाथ में है। आप केयर करेंगे तो आप भी उसको नॉर्मल बच्चे जैसा बना सकते हैं। और इन बातों को जरूर आप फॉलो कीजिए। इफ नॉट क्योर कॉल डॉक्टर। अगर आपका बच्चा इतना सारा घरेलू नुस्खा करने पर भी ठीक नहीं हो रहा है, ज्यादा वेट मत कीजिए, ज्यादा से ज्यादा 1 हफ्ते का। उसके बाद आप डॉक्टर के पास जरूर लेकर जाइए। इफ डॉक्टर प्रिस्क्राइब्ड एंटीबायोटिक्स, फॉलो इट। अगर डॉक्टर ने एंटीबायोटिक दिया है तो उसे आप बच्चे को जरूर दीजिए। हमारी धारणा रहती है ना कि एंटीबायोटिक सेहत को नुकसान करता है, तो इसी वजह से हम थोड़ा उसे देने में झिझकते हैं। पर यकीन मानिए, कभी कभी एंटीबायोटिक देना इतना ज्यादा जरूरी हो जाता है कि वो किसी गंभीर बीमारी को आने से रोक देता है। तो आप डॉक्टर को फॉलो कीजिए। हाँ, अगर आपका बच्चा उस डॉक्टर की दवाई से काफी दिन तक ठीक नहीं हो रहा है, आप उसी केस में डॉक्टर चेंज करेंगे। अदरवाइज आप डॉक्टर की बातों को ही फॉलो करेंगे। डोंट इग्नोर ईयर इन्फेक्शन। देखिए, ये कान के जो दर्द होते हैं ना, ये बहुत सारे पेरेंट्स को नहीं मालूम है, पर आपको ये बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। ठंड में क्या होता है कि बच्चे के कान में दर्द होता है और कभी कभी उसे सुनाई कम देता है। तो अगर बच्चा शिकायत कर रहा है कि दर्द हो रहा है, तो आप उसे अनदेखा मत कीजिए, आप उसे डॉक्टर के पास लेके जाइए। अदरवाइज आपके बच्चे को इन फ्यूचर बहरेपन की प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ सकती है। इफ मिल्क कॉजेस कफ, स्टॉप इट। कुछ कुछ बच्चों को दूध से भी कफ होने की प्रॉब्लम रहती है। आप दूध देना बंद कर दीजिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि दूध पीने से उसका कफ बढ़ रहा हो, तो उस वक्त आप दूध पीना बच्चे को बंद करवा दीजिए। इफ चाइल्ड इज एलर्जेटिक, ऑब्जर्व द सिम्टम एंड टेक स्टेप। अगर बच्चा एलर्जेटिक है, अगर उसको धूल मिट्टी से बहुत जल्दी छींक आती है या फिर कुछ ऐसा खाने से प्रॉब्लम हो रहा है, कफ को लग जा रही है, जैसे किसी को क्रीम का एलर्जी होता है केक वगैरह में जो रहते हैं, तो आप इस चीज को ऑब्जर्व कीजिए और उसके बाद स्टेप लेना चालू कीजिए। अगर धूल मिट्टी से एलर्जी है, थोड़ा साफ सफाई का ध्यान दीजिए। घर में बेडशीट वगैरह हर 3 दिन में आप बदलिए। पिलो कवर भी बदलिए। गर्म पानी में डेटॉल डाल करके सिंपल नॉर्मल वॉश करके आप हर 3-3 दिन में उसे यूज कीजिए। और हाइजीनिक रहिए, बच्चे को भी हाइजीनिक होना सिखाइए। देखिए, आपको क्या क्या चीज अवॉइड करना चाहिए जब आपके बच्चे की इम्यूनिटी बहुत ही ज्यादा वीक है। तो ये जो मैं पॉइंट्स बता रही हूँ, ये बिल्कुल आप ध्यान देंगे। अगर इन पर आप ध्यान नहीं देंगे तो दवाई का भी कोई असर नहीं होगा। और आज की डेट पे इन पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आपका बच्चा गंभीर बीमारी से पीड़ित हो सकता है। देखिए, ध्यान इसलिए दीजिए, आप अपने बच्चे को नंबर 1 पैक्ड फूड और ड्रिंक नहीं देंगे, बिल्कुल भी नहीं। नहीं मतलब बिल्कुल भी नहीं, ये नहीं कि थोड़ा सा चटा दिया या चखा दिया। पैक्ड फूड इन द सेंस जो बच्चे नूडल्स खाते हैं पसंद करते हैं, कुछ पास्ताज खाते हैं पसंद करते हैं, तो इन सब में भी प्रिजर्वेटिव्स रहते हैं बहुत ज़्यादा, ये पैक रहता है, तो ये आप अवॉइड करेंगे। ड्रिंक्स में आप कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल मत दीजिए, इनफैक्ट आइसक्रीम भी मत दीजिए। अगर बड़े तक आपके बच्चे की सिम्टम नहीं गई हो तो उसे बिल्कुल भी मना कर दीजिए। आप ठंडी चीजें मत दीजिए। सेकेंड, फास्ट फूड एंड जंक फूड। आप उसे पिज्जा बर्गर वगैरह नहीं देंगे। जंक फूड में सड़ा चीज, बाहर का खाना, इस तरीके का खाना आप अवॉइड करेंगे।
पिज़्ज़ा बर्गर ये सब में मोस्टली सॉस वगैरह यूज़ होता है जो कि खट्टा रहता है, विनेगर यूज़ होता है, तो ये बच्चे के लिए बहुत नुकसानदायक होती है। और एक चीज़ बताना चाहूँगी, ब्रेड। अभी का ब्रेड आप मार्केट से मत लीजिए। आजकल के ब्रेड में बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स मिलाया जाता है उसे सॉफ्ट करने के लिए, ज़्यादा दिन तक उसको ठीक रखने के लिए, उसकी ड्यूरेबिलिटी वगैरह बढ़ाने के लिए। तो आप बिल्कुल इस तरीके के ब्रेड को, बाहर के ब्रेड को आप अवॉइड कीजिए। आजकल तो हर चीज़ घर पे बनती है, आप घर में भी इजीली आटा, दही, बेकिंग पाउडर ये सारी चीज़ें मिला करके ब्रेड बनाइए, बच्चे को भी दीजिए, खुद भी खाइए। फूड विथ प्रिजर्वेटिव्स। जिन खाने पर प्रिजर्वेटिव मिला हुआ है, आप हमेशा खाने में ध्यान दीजिएगा। आप जब भी कोई फूड खरीद रही हैं उसमें देखिएगा कंपनी और प्रिजर्वेटिव्स का ध्यान रखिएगा। देखिए, हम लोग को तो इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो सबसे बेस्ट हम क्या करते हैं कि वो खाना लाते ही नहीं है, वो खाना खरीदना ही नहीं है जो पैक में और जिसमें प्रिजर्वेटिव है, नहीं तो बच्चे की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। फूड विथ कलर्स। आजकल बहुत तरीके के कलर, चॉकलेट में कलर मिलाया रहता है। इनफैक्ट टूटी फ्रूटी में भी हर कंपनी की आ रही, जाने कौन कौन सी कंपनी, हमें पता भी है तो पता भी नहीं भी है। ड्रिंक्स वगैरह, जो अभी गर्मी का सीजन आ रहा है तो इसमें आपके सब ड्रिंक्स आ जाएंगे मार्केट में, आप कोई सिरप लेकर आएंगी, तो आप प्लीज ध्यान दीजिए, बच्चे को आप ये सब मत दीजिए। सिंपल नॉर्मल नींबू पानी दीजिए। नींबू पानी सेहत के लिए भी अच्छा होता है। अनार का जूस बनाकर दीजिए। तो ये सारी चीजें आप बच्चे को दे सकते हैं। नेक्स्ट इज बनाना, वाटरमेलॉन एंड मस्क मेलॉन। फलों में अवॉइड कीजिए बनाना, वाटरमेलॉन और मस्क मेलॉन। ये 3 चीजों में थोड़ा सा अवॉइड इसीलिए करना है क्योंकि बनाना की तो सब बोलते हैं केला खाने से ठंड लग जाता है। आप देखिए, अगर आपके बच्चे को सूट करता है तो ठीक है, बट जनरली मैं भी कहूँगी अवॉइड करने के लिए। किसी भी तरह का तरबूज या ये मस्क मेलॉन, खरबूजा, ये सारी चीजें भी आप मत दीजिए, ये सब ठंड करता है बॉडी को। नेक्स्ट, कर्ड, दही की तासीर ठंडी होती है, तो ऐसे बच्चे को अवॉइड करना चाहिए। आपको अगर बच्चे को फर्मेंटेड फूड खिलाना ही है या कोई प्रोबायोटिक्स देना ही है तो आप उसे इडली, डोसा वगैरह, ये सारी चीज़ें, केफीर, ये सारी चीज़ें आप बच्चे को खिला सकते हो। नेक्स्ट, ऑल सोर फ्रूट्स एंड ड्रिंक्स। सारे खट्टे फल और ड्रिंक आप बिल्कुल कोई भी खट्टा फल नहीं देंगे। इनफैक्ट ऑरेंज भी, स्ट्रॉबेरी भी, पाइनएप्पल भी, अगर उसमें खट्टा रहेगा आप टेस्ट कर लीजिए, खट्टा रहेगा तो आप मत दीजिए, अगर मीठा है तो आप ज़रूर दीजिए बच्चे को। तो होप आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आशा करती हूँ कि आपके बच्चे को भी अगर ये प्रॉब्लम है तो इन सब होम रेमेडीज, इन सब प्रिकॉशन को लेने से सही हो जाए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो थैंक यू फॉर टुडे।